Hi guys, welcome or welcome back to my channel. As we all know that Nykaa Hot Pink Sale is live. So मैंने कुछ चीजें order किया Nykaa Sale से and I'm gonna show you those things and few of the recommendations along with that for various skin types. So before starting the video, I want to put out that I am only sharing my recommendations and you don't have to necessarily shop from this sale. It's just what I feel. I am sharing with you the honest reviews and none of this is sponsored. This is a non-sponsored video. So जो मैंने चीजें purchase की हैं, those are almost 500 के below चीजें. कुछ एक दो चीजें होंगी video में. Those are above 500, like 550 or 580. इससे ऊपर कोई चीज नहीं है. So with that said, let's start the video. Firstly, I am gonna start with the category wise. So first category होगी skin care की and उसके बाद I will share few of the makeup recommendations. So starting with the skin care, I have three recommendations for sunscreen. So first is this Aqualogica Vitamin C variant जो कि 80 ग्राम पैक में मिलता है and it has this creamy texture to it. It blends beautifully into the skin and leaves no white cast. Second recommendation भी same brand से है. This is the Aqualogica D10 sunscreen which is in the 50 ग्राम variant. Third recommendation is Stick Sunscreen by So True Brand. This one is also SPF 50 and it is best suitable for oily skin type. ये वाली जो दो sunscreen है, these are best suitable for normal to dry skin type. On to the second category, that is face wash. So मेरे पास दो recommendations है face wash के लिए. First is this simple one. This is the OG face wash which everyone loves and it suits almost all the skin type. But if you need something more gentle, then you can also buy this minimalist one. This is a great dupe for Cetaphil one and it is very gentle on the skin. Third category है toner, moisturizers and serum की. So मैं सिर्फ niacinamide serum use करती हूँ फिलहाल के लिए. Plum का जो niacinamide serum है इसकी बहुत सारी बॉटलें finish कर दी हैं और अभी मैंने एक नया वाला मंगवाया है. बाकी ये दो bottles बिल्कुल खाली हैं. So I love this serum and it is very good if you have open pores. Second recommendation from the same category, that is a toner and this is also from Plum Niacinamide range only. And this one is very good. It helps to reduce the appearance of pores and dark spots. जो last recommendation है मेरे पास, that is this Aqualogica का moisturizer. So I am a combination skin type. So इसका जो texture है, that is not very watery. थोड़ा सा thick texture है. It will not suit the oily skin type people. So this will suit from normal to dry skin type. Final category for the skincare is sheet mask, nose strips and underarm roll-on. So मेरे पास ये मिराबेल के शीट मास्क हैं. आई एम नॉट श्योर हाउ दे वर्क. मैंने अभी तक इसको यूज नहीं किया है बट आई विल डेफिनेटली गिव यू माई रिव्यू ऑन दिस. बट फिलहाल के लिए मैंने ये परचेस किए हैं एंड द सेकेंड आइटम दैट आई परचेस फ्रॉम द सेल इज दिस नो स्ट्रिप्स. दिस आर फ्रॉम ब्रांड नेम सिरोना एंड ये काफी अच्छी डील में मुझे मिल गए थे. ऑलमोस्ट दिस वन पैक कॉस्टेड आई थिंक 78 रुपीज ईच. थर्ड एंड फाइनल प्रोडक्ट विच इज इन वेरी हाइप दीज डेज इज दिस अंडर आर्म रोल ऑन एंड दिस इज द एम्प्टी वन एंड आई हैव ऑर्डर्ड अ न्यू वन. ये कम से कम 6-7 घंटे तक ऑर्डर को लॉक करता है एंड आई एम नॉट श्योर अबाउट द अंडर आर्म डार्कनिंग थिंग बट डेफिनेटली इट लॉक्स द ऑर्डर. दैट्स इट फॉर द स्किन केयर. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द फ्रेग्रेंसेज एंड आई हैव टू फ्रेग्रेंसेज टू शो यू. दीज आर फ्रॉम प्लम. वन इज ट्रिपिन मेमोसा फ्लेवर विच इज वेरी सिट्रसी एंड फ्रेश फ्लेवर एंड द सेकेंड वन इज हवाइन रूम्बा विच बेसिकली स्मेल्स लाइक बीच. सो दोनों ही मुझे काफी पसंद है बट दिस वन आई लाइक मोर. आई हैव समथिंग इन हेयर केयर कैटेगरी ऑल्सो टू शो यू गाइज. सो जो ये लव ब्यूटी एंड प्लैनेट नेम का जो ब्रांड है इसके शैम्पूज मैं काफी टाइम से यूज कर रही हूँ. जो पहले मैंने इनके दो और वेरियंट यूज, मैं स्क्रीन पे कहीं पे पेस्ट कर दूंगी वो दोनों का पिक्चर. एंड इस टाइम मैंने ऑर्डर किया है दिस कर्ल वन शैम्पू प्लस सेम द कर्लिंग कंडीशनर. बिकॉज मेरे बालों का टेक्स्चर थोड़ा सा वेवी है सो आई थॉट वाई नॉट टू ट्राई दिस. यू गेट दिस 400 ml बॉटल फॉर 490 एंड 480 आई थिंक फॉर कंडीशनर एंड शैम्पू रिस्पेक्टिवली. वन मोर प्रोडक्ट इन द हेयर केयर रेंज आई हैव दिस लॉरियल एक्स्ट्रा ऑर्डनरी हेयर ऑयल एंड दिस वन इज अ वेरी गुड हेयर ऑयल. इट्स लाइट एंड इट मेक्स योर हेयर शाइनी आफ्टर वॉश. इट मेक्स बेसिकली फ्रिज फ्री एंड मैनेजेबल हेयर. सो आई लाइक यूजिंग दिस वन. फाइनली मूविंग टूवर्ड्स द मेकअप कैटेगरी, मेरे पास सिर्फ दो रिकमेंडेशन है मेकअप कैटेगरी में, आई प्रोडक्ट्स एंड लिप प्रोडक्ट्स. सो फर्स्ट वन इज दिस लॉरियल आइकॉनिक कर्लिंग मस्कारा. का वॉन्ड जो है दैट इज प्रिटी इंटरेस्टिंग. पतला सा वॉन्ड है एंड थोड़ा कर्ल्ड अप वॉन्ड है जिससे कि आपको ये लैशेज में जो लेंथ है अच्छे से मिलती है एंड अच्छे से लेयर अप भी हो जाता है. इट डजेंट फील हैवी और स्टिकी एट ऑल. द सेकेंड प्रोडक्ट इज काजल फ्रॉम प्लम विच इज इन ब्लैक एंड दिस इज ऑल्सो वेरी ब्यूटिफुल काजल. इट ग्लाइड्स परफेक्ट. इट हैज दिस जेड ब्लैक फिनिश. फाइनल कैटेगरी मेरे पास चार लिप प्रोडक्ट्स हैं शो करने के लिए. सो फर्स्ट वन आई हैव द थ्री लिक्विड लिपस्टिक्स एंड वन बुलेट लिपस्टिक. फर्स्ट वन इज इडली न्यूयॉर्क की इंक लिपस्टिक. दिस इज इन द शेड एमेजोनियन.
आई विल शो यू द स्वॉचेस ऑल्सो. काफी न्यूड ब्राउन सा शेड है. जो नेक्स्ट शेड है दैट इज अंडर ₹100 एंड इट परफॉर्म्स बॉम्ब. वन इज फ्रॉम इनसाइड कॉस्मेटिक्स एंड द शेड नेम इज बूजी. सो लेट मी शो यू हाउ इट लुक्स. इसका ना एक बहुत ही अच्छा ब्यूटीफुल सा मॉव कलर है जो कि आई थिंक मीडियम टू फेयर स्किन टोन पे काफी अच्छा लगेगा. नेक्स्ट वन इज ऑल्सो फ्रॉम लैक्मे. दिस इज देयर लैक्मे 9 to 5 रेंज. शेड नेम इज ब्लश वेलवेट एंड ये वाली करेंटली मैंने अप्लाई की हुई है अपने लिप्स पे. एंड दिस वन इज अ वेरी म्यूटेड मॉव पिंकिश सा शेड विच इज फॉर एवरीडे यूज एंड इसको आप ब्लश की तरह भी यूज कर सकते हो. लास्ट वन इज फ्रॉम नायका इन शेड 11M नॉटी न्यूड. दिस इज मोर टूवर्ड्स द पिंक अंडर टोन्स. विल मोस्टली लुक गुड ऑन द फेयर स्किन टोन्स. ये जो है ना ये बहुत जल्दी ट्रांसफर हो जाती है. इट डजंट लास्ट लॉन्ग बट द शेड इज वेरी ब्यूटिफुल. That's it for the today's video guys. सभी products का link मैं description box में डाल दूंगी and let me know how you think about today's video.